सुशील जी, आज हम आपके लिए शायरी का बेहतरीन रिंगटोन वीडियो लेकर आए हैं। सुशील जी, सिर्फ तुझे देखना चाहती हूँ मेरी आंखें, सिर्फ तुझे देखना चाहती है मेरी आंखें। मेरी खामोशियाँ करती है बस तेरी बातें, मेरी खामोशियाँ करती है बस तेरी बातें। तुझे अब इतना चाहने लगा हूँ मैं, तुझे अब इतना चाहने लगा हूँ मैं कि तेरी यादों से कटती है मेरी रातें, तेरी यादों से कटती ही नहीं है मेरी रातें।